हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है मेडी गियर डायरीज़ में। आज हम महाराजा हॉस्पिटल सिलीगुड़ी में आए हुए हैं, जहां एक और प्रोजेक्ट शिप ले रहा है। एक ऐसा सेटअप जो दिखाई कम देता है लेकिन हर पेशेंट की रिकवरी में क्विकली अपना रोल निभाता है। हॉस्पिटल में हर चीज़ का एक पर्पस होता है और वेंटिलेशन और मॉनिटरिंग ये दोनों मिलकर बनाते हैं एक सेफ और कंट्रोल इन्वायरमेंट। अभी हमारे साथ मौजूद है इस वक्त राना। यहाँ काम सिर्फ इंस्टॉलेशन का नहीं है, यहाँ काम है भरोसा बनाने का हर उस पेशेंट के लिए जो इस स्पेस में आएगा। हर डिटेल को ध्यान में रखते हुए डक्टिंग लेआउट प्लान किया गया है। एयर फ्लो का हर डायरेक्शन सोच समझकर डिसाइड किया गया है और इस वक्त अभी राना बारी बारी से एक एक जो वेंटिलेशन के जो कार्ट है उसे निकाल रहे हैं ताकि ये अच्छी तरीके से इंस्टॉल हो पाए। इंस्टॉलेशन के दौरान यहाँ पे बायोमेडिकल आ चुके थे और मैं उसी वक्त उनसे कुछ बातचीत करने लगा था और इक्विपमेंट के बारे में, क्योंकि टाइम पे ये कैलिब्रेट करना पड़ता है और कितने साल की वारंटी में आई है, यही सब अभी वार्तालाप यहाँ पे हो रहे थे। और इसके थोड़ी ही देर बाद मैं जो इसके मेन यूनिट है जो कि भी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, और यहाँ पे हालांकि आप देख सकते हैं कि जितने भी इक्विपमेंट हैं SB300 का वो सारे उनका जो कार्ड जो है वो मैंने रेडी कर चुका है। इसके साथ ही इंस्टॉल हो रहा पेशेंट मॉनिटर जो हर पल पेशेंट की कंडीशन को साइलेंटली ऑब्जर्व करते रहते हैं। और इस सेटअप में शामिल है माइंड्रे SB300 वेंटिलेटर जो क्रिटिकल केयर में एक भरोसेमंद नाम है। एडवांस मोड्स, स्मूथ इंटरफेस और कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस। ये वेंटिलेटर ऐसे मोमेंट में सपोर्ट देता है जहां हर सेकंड इम्पॉर्टेंट होता है। यह सिर्फ एक मशीन नहीं बल्कि केयर का एक एक्सटेंडेड हैंड है। फाइनल स्टेज में हर सिस्टम को टेक्स्ट पर कैलिब्रेट किया जाता है। एयर फ्लो बैलेंस से लेकर मॉनिटर एक्यूरेसी तक सब कुछ केयरफुली वेरीफाई करना होता है ताकि जब ये सेटअप फुल्ली ऑपरेशनल हो तो सिर्फ मशीन्स नहीं, एक कंप्लीट भरोसेमंद सिस्टम में। ये माइंड्रे का UMAC 120 मॉनिटर है जो कि फुल्ली टच स्क्रीन के साथ आता है। साथ ही साथ ETC O2 और IBP भी इसमें दिए गए हैं। और SB300 जितने भी वेंटिलेटर थे वो सारे टीम मिलके यहाँ पे इंस्टॉल कर चुके हैं। तो चैनल पे बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।